साथ में अच्छा ठीक बा पहले काम जाए से पहले अपने भाई खातिर प्रमोद भैया रखा भाई ये काम मैंने तो से चले हो अच्छा ठीक है आओ देखा चल गई वो केन कर बहुत छेदा करा था ये पानी तरह का और नहीं होने चाहिए भैया तैयार आप कह लेना उसी मां के बेटे जिनका नाम प्रमोद यादव मैं चाहूंगा कि इस बेटे के लिए इतनी जोर ताली बजाइए कि अमोल शक्ति इंसान के अंदर है अब इनका भाई हो अपने भाई का आज इस भाई के लिए किसान भर पर बाहर से आई हमारे मेरा का खप लाई गावे बतिया न माने तो करता सूतला ने देखाई तो हो पड़ेगा अपना बनमुआ से बाने हर कर सोचो नहीं हर के मिले हपलाई के पलंग कर सोचो भैया तैयार आप कह लेना 1 तारीख को रिलीज हो रही है आप सबके बीच में आप सबकी साइज है जो कि बिहार और बॉम्बे में बहुत बड़ा हिट फिल्म है जिस फिल्म का नाम है हम है हिंदुस्तान भैया तैयार आप कह लेना मिले खातिर की हम पानी फसरी लगा तो पापा से कटी हजमी फोन लेके उसमें एक मेरा बहुत पसंदीदा गाना है कि रहमान के बिना जी भगवान के बिना श्री राम को समी राम जी जान के बिना तो गाजर जी गाती है इस्लाम के बिना भगवान के बिना इस्लाम के बिना भगवान के बिना आजाद को सभी जाने जिहरान के बिना बहुत पसंदीदा गाना है देखिए एक ऑडियंस का गाना के गाने पहले और फ्लाइट छुट्टी का नहीं होगा